स्वागत है आपका कुक बुक कोरोना स्पेशल में। आज हम जानेंगे कोरोना से बचने का एक नुस्खा। इसके लिए हमें लेना है 1 चम्मच शक्कर, आधी इलायची। आप चाहो तो 1 इलायची भी ले सकते हो। इलायची से दूध में काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। इसके बाद 2 चुटकी सौंठ, 2 चुटकी हल्दी, 1 पीसी हुई कस्तूरी की गोली। कस्तूरी और इलायची दूध का काफ़ी अच्छा स्वाद देते हैं। इसके बाद हम डालेंगे 1 ग्लास दूध। फिर हम इसे बॉईल होने तक हीट करने के लिए रख देंगे। सौंठ, हल्दी और कस्तूरी ये तीनों भी एंटी कोविड एक्शन, एंटी कफ कोल्ड एक्शन देते हैं। कस्तूरी गर्म होती है तो आप इस नुस्खे का सेवन 1 दिन छोड़कर भी कर सकते हैं। आप इसमें दूध मसाला भी डाल सकते हैं। दूध उबलने पर हम इसे एक ग्लास में निकाल लेंगे और ठंडा कर कर पिएंगे। आपको अगर ये नुस्खा अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, ऑल द बेस्ट फॉर लॉकडाउन एंड कोरोना डेज। हैव अ नाइस डे। थैंक यू वेरी मच।